गाइस, चांद पर सबसे पहले जाने वाले नील आर्मस्ट्रॉन्ग को तो हम सभी जानते होंगे, लेकिन ये बचपन से इतने टैलेंटेड थे कि इन्हें अपना फ्लाइंग लाइसेंस 16 साल की उम्र में मिल गया। मतलब इन्हें एरोप्लेन उड़ाने का लाइसेंस 16 साल की उम्र में मिल गया, जबकि इन्हें कार और बाइक चलाने का लाइसेंस 18 साल की उम्र में मिला। नील आर्मस्ट्रॉन्ग कॉलेज के बाद टेस्ट पायलट बने और 200 से ज़्यादा अलग अलग तरह के हवाई जहाज और ख़तरनाक रॉकेट्स को उड़ाते रहे। गाइस, क्या आपको पता है स्पेस में जाने के लिए जिस स्पेशल सूट को पहना जाता है उस स्पेशल सूट को स्पेस सूट कहते हैं, और उस स्पेस सूट की कीमत लगभग 85 करोड़ होती है। ये कीमत इतनी ज़्यादा है कि इस कीमत में लगभग 10 रोल्स रॉयस कार आ सकती है। दरअसल अंतरिक्ष में ग्रेविटी फोर्स बिल्कुल नहीं होता और वायुदाब भी शून्य होता है। ऐसी विषम परिस्थिति में कोई भी आदमी 2 मिनट के अंदर अंतरिक्ष में फट जाएगा। तो इसलिए इतनी हैवी टेक्नोलॉजी का इतना शानदार सूट बनाया जाता है ताकि हमारे साइंटिस्ट सुरक्षित रह सकें। गाइस, सोना यानी कि गोल्ड हम सब भारतीयों की शान है। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड हो। आज के समय में 10 ग्राम सोने की कीमत लगभग 50,000 रुपये है। लेकिन क्या आपको पता है कि जब देश आज़ाद हुआ तो 1947 में सोने की कीमत क्या थी? चलिए हम बताते हैं। सन 1947 में 10 ग्राम सोना मात्र 88 रुपये 62 पैसे का आता था, और हो भी क्यों ना, तब बहुत सारी चीज़ें बहुत सस्ती थीं। 1947 में 1 लीटर पेट्रोल 27 पैसे की आती थी और 1 लीटर दूध 12 पैसे का आता था। अगर साइकिल की बात की जाए तो अगर आपके पास 20 रुपये हैं तो आप एक साइकिल खरीद के ला सकते थे। गाइस, हम सबको अक्सर कभी ना कभी हिचकी आ ही जाती हैं और हम समझते हैं कि कोई हमें याद कर रहा है। हो सकता है याद भी कर रहा हो, लेकिन हिचकी आने के पीछे एक साइंटिफिक कारण भी है। हिचकी आती है डायफ्राम के सिकुड़ने के कारण। दरअसल डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो हमारे फेफड़ों को पेट से अलग करती है, और फेफड़ों में हवा भरने के लिए डायफ्राम का सिकुड़ना बहुत ज़रूरी है। और जब डायफ्राम को कंट्रोल करने वाली नाड़ियों में कुछ उत्तेजना उत्पन्न हो जाती है तो डायफ्राम एकदम तेज़ी से सिकुड़ने लगता है, जिससे एकदम झटके से हवा अंदर जाती है और हमें हिचकी की आवाज़ सुनाई देती है। गाइस, हिचकी को रोकने के लिए हमें थोड़ी थोड़ी देर अपनी सांस को रोकना चाहिए और धीरे धीरे पानी को पीना चाहिए। गाइस, क्या आपको पता है कि दुनिया के सबसे महंगे परफ्यूम की कीमत क्या है? अगर भारतीय रुपयों में इसको देखा जाए तो लगभग 9.5 करोड़ का ये एक परफ्यूम है। इस परफ्यूम को बुर्ज खलीफा दुबई में प्रदर्शित किया गया था और इस परफ्यूम का नाम शुमुक है। इस परफ्यूम को मास्टर परफ्यूमर असगर अली ने बनाया है, और अच्छी बात यह है कि इस परफ्यूम को बनाने के लिए भारतीय अगरवुड, चंदन, कस्तूरी, तुर्की गुलाब का यूज़ किया गया है। तो गाइस, क्या आपका भी मन इस परफ्यूम की खुशबू लेने का है? तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करें